जिसने मिट्टी से इंसान बना दिया, जो बंजर जमीन से हरियाली उगा सकता है, वो तेरी बंजर किस्मत को भी खुशहाली में बदल सकता है। समुंदर की गहराई, आसमान की ऊंचाई और सितारों की रोशनी सब अल्लाह की कुदरत का हिस्सा है। फिर तेरी छोटी छोटी परेशानियां कैसे नामुमकिन हो सकती हैं? तू एक दरवाजा बंद होते देख परेशान मत हो। अल्लाह की कुदरत देख, वो तेरे लिए ऐसे रास्ते खोलेगा जिनका तुझे अंदाजा भी नहीं।